पूछा है कि जानवरों की दुनिया का सबसे घातक शिकारी कौन है, तो जवाब है बाघ। देखो, प्राचीन काल से ही बाघ को शक्ति और शौर्य का प्रतीक माना गया है। बाघ को राजा का रक्षक जबकि शेर को पहरेदार माना जाता था। दोनों लगभग एक ही आकार के होते हैं, पर सीधी भिड़ंत में शेर अक्सर हार जाते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं अकेले शेर को हाइना का ये झुंड कैसे धमका रहा है। पर सोचो, जंगल में कोई बाघ को डराने की हिम्मत कर सकता है? बाघ की गुर्राहट आपकी रूह कपा सकती है। इसकी छलांग मानो ये हवा में तैर रहा हो। पर इतनी ताकत के बाद भी बाघ को चुनौती देने वाले भी होते हैं। ये खारे पानी का मगरमच्छ बाघ का सबसे बड़ा दुश्मन है, लेकिन अगर इसका पहला बार चूक गया तो समझो ये भी गया। अब सवाल ये है, अगर बाघ इतना ताकतवर और खास है तो फिर शेर को ही जंगल का राजा क्यों